जी तो व्यूअर्स, इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं कि ये रेडी बॉल्स, ये येलो कलर के फुटसल बॉल्स हैं जो लो बाउंस होते हैं, जिनका बाउंस कम होता है फुटबॉल से और इनका साइज़ भी छोटा होता है फुटबॉल से। और ये हॉल के अंदर खेलते हैं जहाँ ग्रास नहीं होती और सीमेंट होता है या टाइल्स लगी होती हैं। और जो वाइट रेड है वो फुटबॉल ऑफिशियल साइज़ 5 के। तो ये किट्स तैयार पड़ी हैं जो स्टिचिंग के लिए हम भेजने लगे हैं। तो ये तैयार करके इस शक्ल में रखते हैं। और ये जो बॉल आप देख रहे हैं इस वक्त, ये इस वक्त रिपेयरिंग हो रही है। इन बॉल्स का जो इनसाइड ट्यूब है जिनको हम ब्लेडर कहते हैं, जैसे कि एक साइकिल में भी ट्यूब होती है, वो अगर पंक्चर हो जाए सिलाई के दौरान ये नीडल लगने से, ये आप देख रहे हैं कि ये 2 सुइयाँ होती हैं जिनकी मदद से इसको स्टिच किया जाता है धागे से। और धागे को पहले वैक्स भी लगाई जाती है ताकि वो खुश्क दौरान नहीं हो सकता, ताकि वो मोम टाइप समझ लें, मोम टाइप मटीरियल लगता है इसको। जिसके बाद ये जो पैनल्स होती हैं फुटबॉल की, जो आपको पता ही है कि 32 पैनल से मिलके ये फुटबॉल बनता है। 32 पैनल्स होती हैं डिफरेंट 20 जो है बड़ी पैनल्स होती हैं, 12 छोटी पैनल्स होती हैं। तो ये जब पंक्चर हो जाए, जो अंदर ट्यूब है उसको लग जाए ये जो स्टिचिंग नीडल है या कोई और वजूहत भी होती हैं, उसकी वजह से पंक्चर हो जाए तो फिर उसको ओपन करके और जो अंदर वाली ट्यूब होती है, जो बैड ट्यूब होती है, उनको बाहर निकाल लेते हैं और उसकी जगह नई ट्यूब डाल देते हैं ताकि ये दोबारा काबिल इस्तेमाल हो सके। इस वक्त आप जो देख रहे हैं वो आखिरी जो पैनल्स हैं ट्यूब चेंज करने के बाद ये लगा रहे हैं 2 सुइयों के साथ। और एक तरफ से ये साथ टूल है, ये आयरन का है, उसकी मदद से इसको होल्स को खुला करते हैं ताकि उसमें से धागा गुजर सके। और फिर ये गुजार के तो ये देखें अब आखिरी नाट, जो ये नाट जो गांठ जिसे कहते हैं, गंड पंजाबी में, तो ये नाट जो है ये देखें नाट लगा के अब ये उससे ना उसको उसने काट दिया और ये जो धागा है एक्स्ट्रा था उसको अंदर कर दिया। और अब आप देख सकेंगे कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये यहाँ से क्लोज हुआ, तो ना पता चलेगा ये स्टिचिंग कहाँ से शुरू हुई थी, ना पता चलेगा ये बंद कहाँ से किया गया, किस पॉइंट से। तो इस तरह जो बॉल स्टिच होता है गोडों में लेके बैठते हैं और ये साथ छोटे छोटे टूल्स होते हैं। और ये अगर पैनल भी अगर ख़राब हो जाए, देखें वो पैनल चेंज करने लगे, ये देखें अंदर से ट्यूब भी नज़र आ रही है, ये रेड कलर की है, ब्लैक कलर में भी इस्तेमाल होती है। तो ट्यूब भी चेंज हो जाती है। और अगर कोई पैनल ख़राब हो जाए ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन, अगर स्क्रैच आ जाए या फट जाए या स्टिचिंग के दौरान फट जाए तो वो उसको रिप्लेस कर लेते हैं फिर नई पैनल्स। तो ये जो रिपेयरिंग करते हैं साहिब, ये दोनों काम करते हैं, ट्यूब भी चेंज करते हैं और पैनल वगैरह भी ख़राब हो तो उसको रिप्लेस कर देते हैं, तब्दील कर देते हैं नई पैनल के साथ। तो ये अब हम प्रिंटिंग डिपार्टमेंट में ये प्रिंटिंग हो रही है, प्रिंटिंग होती है स्क्रीन प्रिंटिंग इसको कहते हैं। और इंक्स पाकिस्तान में भी बनती हैं, जापान से भी आती हैं, जर्मनी से भी आती हैं, जो ज़्यादा मशहूर हैं यही हैं। तो ये सिल्क स्क्रीन बनती है और ये जितने कलर चाहिए हो आपको ये 1 बाय 1 लगाने पड़ते हैं। ये देखना पहले उन्होंने रेड लगाया, फिर अब ये ब्लू लगा रहे हैं। ये देख स्क्रीन के ऊपर ब्लू कलर की इंक आपको नज़र आ रही होगी, ये देख। ब्लैक चाहिए तो ब्लैक लगा रहे हैं, ये रेड पहले लगा फिर ब्लैक और अब ये ब्लू इधर। तो ये हर पैनल को जितने पैनल पे चाहिए होता है डिपेंड करता है आपका डिज़ाइन कौन सा है, तो कितने पैनल्स पर आपको चाहिए, कौन सी शक्ल में चाहिए, कौन से रंगों में चाहिए। ये देखें अभी इस पे वो ब्लू रंग नहीं लगा जो पहले आपको दिखाया, तो इसको लगेगा, ये देखें अब लगने के बाद ब्लू कलर। तो इस तरह जो किसी का नाम कोई चाहिए हो, कोई डिज़ाइन चाहिए हो, जैसे कि अब आप देखेंगे ये
हार्ड ड्रिंक्स हैं उनकी ये कंपनी है जो प्रमोशन के लिए बॉल बनवा रही है। इस वक्त ये सैंपल प्रोसेस चल रहा है। ये सिल्क स्क्रीन है जो ग्रीन कलर की नज़र आ रही है। और ये देखें ये बॉटल का एक हर पैनल पे अलग-अलग प्रिंटिंग होती है। तो फिर वो जब स्टिच हो गए इकट्ठी होती है पैनल तो फिर वो कोई ना कोई ऑब्जेक्ट बन जाता है। ये शक्ल बन जाती है। ये देखें वर्ड्स हैं तो वर्ड्स बन गए, बॉटल की शक्ल है तो बॉटल बन गई। लेकिन ये पैनल अलग अलग स्टिच होता है, इकट्ठा नहीं होता। स्टिचिंग के बाद ही इकट्ठे होते हैं, फिर आपको पता चलता है कि क्या चीज़ बनी है। और ये देखें ये अरबी में लिखे हुए हैं बारबिकान, हाँ जी बारबिकान, हाँ बारबिकान। ये हार्ड ड्रिंक की कंपनी है। इस तरह मुख्तलिफ कंपनीज ऑर्डर देती रहती हैं। सॉफ्ट ड्रिंक्स की कंपनीज भी होती हैं जैसे कोक, पेप्सी या जूसेस वगैरह। इस तरह ये लीकर या जो दूसरे हैं ड्रिंक्स इस तरह के अल्कोहलिक, वो उस तरह की कंपनी ऑर्डर देती हैं। ये है बोल्टन वॉरियर जो है ना यूके का फुटबॉल क्लब है, तो ये उसके लिए प्रिंटिंग हो रही है ब्लू और रेड कलर में। तो उसके लिए ये बॉल बन रहा है और मटेरियल है टू टोन मीन के जो मटेरियल दो कलर दिखाई दे रहा है। और ये देखें ये प्रिंटिंग से पहले इस तरह हम इसको बनाते हैं लेआउट, कौन सी पैनल पे क्या प्रिंट होना है और कौन सा रंग प्रिंट होना है। और ये है जी फिल्म जो डिज़ाइनर हमारा तैयार करता है पहले कंप्यूटर पे, फिर उसके ये फिल्म बनती हैं। तो और इस फिल्म के साथ ये सिल्क स्क्रीन बनती है। तो वो फिल्म के बाद ये सिल्क स्क्रीन बनती है और उसके बाद ये प्रिंटिंग होती है। तो ये आप देख सकते हैं कि सिल्क स्क्रीन ये ग्रीन कलर की, ये भी एक प्रोसेस है मुकम्मल के पहले एक डिज़ाइनिंग में डिज़ाइन करना है, फिर इसके फिल्म्स बननी है जिसको पॉजिटिव भी लोग कहते हैं, और उसके बाद ये सिल्क स्क्रीन बनी है। सिल्क स्क्रीन के बाद ये प्रिंटिंग होती है। और ये देखें हम ऐसे लेआउट पहले बनाते हैं कि इस पैनल पर क्या प्रिंट हो, तो इसके